नमस्कार दोस्तों, आपका यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो जो आरआरबी एनटीपीसी में क्लियर होंगे सेकेंड स्टेज में, तो उनका थर्ड स्टेज या तो एप्टीट्यूड टेस्ट होगा या टाइपिंग टेस्ट होगा। तो आज हम टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे। इसमें जो इंग्लिश में टाइपिंग करना होगा उसमें 300 वर्ड या 1500 स्ट्रोक 10 मिनट में टाइप करना होगा। 5 स्ट्रोक का एक वर्ड होता है। और हिंदी में 1250 स्ट्रोक या 25 वर्ड पर मिनट के हिसाब से 10 मिनट में आपको टाइप करना होगा। यानी कि 250 वर्ड या 1250 स्ट्रोक आपको टाइप करना होगा 10 मिनट में। जो विजुअल हैंडीकैप्ड हैं उन्हें 30 मिनट में यही टाइप करना होगा और उनके लिए डिक्टेटर प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें आपको प्रिंटेड फॉर्मेट में एक पैसेज मिलेगा। इंग्लिश वालों के लिए 300 वर्ड होगा और हिंदी वालों के लिए 250 वर्ड होगा और आपको 10 मिनट में वही टाइप करना होगा। इसमें कुछ की ऐसे होते हैं जो डिसेबल होते हैं, जैसे एस्केप की, टैब, कैप्स लॉक, दोनों तरफ का कंट्रोल की, डिलीट, एंड, पेज डाउन, पेज अप, होम, इंसर्ट, बैक स्पेस और ये लेफ़्ट और राइट एरो, ये सारे नम लॉक, ये सभी डिसेबल रहते हैं। तो आपको बता दें कि जब टाइपिंग करेंगे तो कौन कौन से एरर को माना जाता है। तो इसमें स्पेसिंग एरर और पंक्चुएशन एरर, पैराग्राफिक एरर, रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, जब आप कैपिटल नहीं होगा कैपिटल कर देंगे वो वाला एरर, और क्रॉइंग, पीलिंग ओवर टाइपिंग एरर, ट्रांसपोजिशन एरर, सिलेबिफिकेशन एरर एंड फॉल्टी ऑपरेटर, ये सब मिस्टेक्स आपके काउंट होंगे। तो जब आपका मिस्टेक्स होगा, कुछ तो मिस्टेक्स होंगे जो फुल मिस्टेक होंगे, कुछ हाफ। तो जो मिस्टेक्स काउंट होगा वो होगा नंबर ऑफ फुल मिस्टेक्स प्लस नंबर ऑफ हाफ मिस्टेक्स अपॉन 2। तो जो टोटल टाइपिंग स्पीड निकालने का फार्मूला है, जो आपने टाइपिंग की है उसका स्पीड निगेटिव हटा के उसका जो फार्मूला है वो है नंबर ऑफ वर्ड टाइप माइनस नंबर ऑफ मिस्टेक्स इंटू 10 अपॉन टाइम। अब जैसे आपने जो टोटल स्ट्रोक टाइप किए, टोटल स्ट्रोक जो टाइप किए आपने वो 1600 किए। तो आपने वर्ड कितने टाइप किए, मैंने आपको बताया था 5 स्ट्रोक का एक वर्ड होता है। तो वर्ड जो टाइप करेंगे आप वो होगा 1600 बटा 5, तो ये हो जाएगा 320 वर्ड। ये इतना आपने टाइप किया और मान लीजिए आपने मिस्टेक्स 19 मिस्टेक्स किए, तो इसमें 5% जो मिस्टेक्स होता है वो इग्नोर किया जाता है। तो 320 का 5% निकाल लीजिए जो इग्नोर मिस्टेक्स हैं, तो आ गया 16। तो आपका जो मिस्टेक्स निगेटिव होगा वो होगा 19 माइनस 16, 3 मिस्टेक्स निगेटिव होगा। अब इस फार्मूले में आपके जो टाइपिंग स्पीड आएगा निगेटिव हटा के वो कितना आएगा, देखिए
टोटल टाइपिंग स्पीड हमें निकालना है। तो नंबर ऑफ वर्ड टाइप कितना किया आपने, 320, और नंबर ऑफ मिस्टेक्स कितना है, माइनस है ये। नंबर ऑफ मिस्टेक्स आपने 3 किए हैं, क्योंकि 16 तो आपके लिए माफ़ था, इग्नोर करने वाला, इंटू 10 अपन टोटल टाइम जो था वो 10 था। अब इसमें देखिए 290/10, तो आपका 29 आया वर्ड पर मिनट। तो आपको चाहिए इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट, आपका आया 29, तो आप बाहर हो जाएंगे कंपटीशन से। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।